तो आज के हमारे कस्टमर आए थे नडियाद से। इन्होंने 2000 रुपये देकर ऑनलाइन बुक कर दिया था डर्ट बाइक, जो कि 25,000 वाला है। तो हम दूसरा ऑर्डर रेडी कर रहे थे, तो इनका भी ऑर्डर रेडी कर दिया। इन्होंने सिलेक्ट किया था ऑरेंज कलर, अपना इंजन ऑन ऑफ करने के लिए। ऐसे ही इनको सारी जानकारी दी कि जॉब, इंजन ऑन ऑफ, फुल स्टार्ट, सेल्फ स्टार्ट और किस तरीके से डर्ट बाइक मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपको भी अपने बच्चे के लिए ये सुपर डर्ट बाइक चाहिए तो कमेंट करिए 49 और आपको सारी इन्फॉर्मेशन DM में मिल जाएगी।